आप, हम पहाड़ों में आ चुके हैं। इधर चारों तरफ कोहरा ही कोहरा है। देखो दूर दूर दिखेगा तो कोहरा कोहरा दिखेगा, नजदीक नजदीक कोहरा नहीं है। देखो यहाँ पर कोहरा ही कोहरा, कोहरा ही कोहरा, कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो दिख रहा लोग रवाना हो गया। इससे पहले होता तो सब पूरा कोहरा ही कोहरा होता, पूरा कोहरा कोहरा कोहरा, बहुत ज़्यादा कोहरा कोहरा होता है इधर। इधर से कितना 100 किलोमीटर रहेगा दूर? मैंने 185 किया। अभी अब जाएंगे सुपर मॉनसून एक नंबर। वास्तव में केरला का कहना पड़ेगा एक नंबर मॉनसून। जो मॉर्निंग मॉर्निंग में रहता है ना वो तो एक नंबर है। 150 पहाड़ों के ऊपर चलना है अपने को। भैया कोई से ध्यान रखिए इधर आगे मेंटेन कीजिए, गाड़ी देखिए आप। ये रास्ता कहाँ जाता है यार? ढूंढने गया तो फिक्र है क्या? वो पूरा शहर के ऊपर को पूरा बादल बादल है। मंकी मैन क्या हाल चाल? चले फिर आगे चलते हैं। व्यू पॉइंट जय श्री राम बोलते हैं। बोल रहे बने क्या लेना? मसाला डोसा बेटर, मसाला डोसा बेटर। मसाला डोसा, चाय कॉफी वो बाद में बोलेंगे। कहाँ से हो? उड़ीसा। अड्ना भाई आ गया तो सूट में। ये मसाला डोसा, चटनी, सांबर और सब लोग के लिए गरम पानी बढ़िया ना, गरम पानी चाय। ये डोसा तो अच्छा नहीं था, डोसा अच्छा नहीं था। कौन सा? यार तेरे को बोल के क्या फायदा? तेरे को फायदा नहीं है लेकिन बता रहा हो रे भाई हमारा। अच्छा ठीक है। क्या होटल के जस्ट पीछे नहीं, एक नंबर है भाई। नहीं कौन सा सामने वाला?
किधर है? कुर्सी किधर है ये? कैसा बार है बनाने का जी। ये देखो जी अरे तुम फोन कट करो जी, हम बराबर से वीडियो ले जी। ओह माय गॉड, वाओ। बुकी बुकी ओहो तुम्हारी बंद करेगी नहीं लाइव। लवड़ा जी, तुम चूतिया जी, तुम मारे चो 3 बार जी। तुम्हारे पे कहीं जरा बंद कर दो, जो हाथ नहीं होता ये उसका पूरा खराब होता है जी। ये तमिलनाडु में आके हमको थोड़ा फील हो गया जी, ऑटोमेटिक पता नहीं क्या हो गया जी। मेरा फोटो खींचिएगा जी, गाड़ी रोकिएगा उधर। पहला जीरो दबा नाएगा नहीं जी, सीधा फोटो लेंगे जी। स्टॉप पार्किंग टॉयलेट फॉर कस्टमर। ये मनुष्य ओहो, इधर से मैं आके गया जी, इधर मैं चाय पिया जी। ये तो फैक्ट्री है मामा चाय बने थे वो कॉपी आओ करे करे परवाह आओ कभी हमारी हवेली आओ। जाइए ना तुम किधर से आ गया जी तुम? इधर से स्टेट राइट ये भाई साहब इधर अभी भी रोड घिरा हुआ है, अभी ठीक किया इधर, और कम से कम 5 मिनट 10 मिनट हुआ होगा।
घास कर रहे हैं। हमको बताया गया था कि ये टाइगर और ब्लैक पेंथर हाथी वगैरह देखने को मिलेगा, हाथी और हिरण देखने को मिले। बाकी तो टाइगर और ब्लैक पेंथर के बारे में तो चूतिया बनाया, खाली चूतिया बनाया तुमको। नहीं, झूठ बोल रहा है। जितेंद्र, ये तू रॉन्ग साइड में क्यों जा रही हो यार? क्यों भोसड़ी था क्यों घुसे रही है? Not allowed. Allowed ಇಲ್ಲ? ವಾಟರ್ಫಾಲಿಂಗ್ ಇಲ್ಲ. Much. One people. Separate. How much? Last rate. लेकिन वो आदमी ठीक है. ये आरती ने फर्स्ट सोल रही है, राइड कैंसल, नेरा मुंदरी పోయి तो विंडम मुंदरी बंद। तो भाई ऐसा हुआ इधर कि हम लोगों ने पहले एक जीप वाला था, उसने 1200 बोला था। हाँ, 1200 बोला। तो हम थोड़ा आगे निकल गए और ये भाईजान मिले, तो इनसे हमने ले ली राइड। तो वो इनसे पूछ रहा था कि ना कितने में लिया लेकिन ना मैंने सोचा कि सोचा हो गया भाई। तो ये है इधर का गाँव मासिनगुडी, जो भी बोलते हैं।
पूरा टाइगर को खोज रहा है। ये सब कॉफी का ट्री है, ये कच्ची कॉफी। ये कच्ची कॉफी इसके हाथ में आप देख सकते हैं, यहाँ से लिया हुआ अभी। ये काम किया है। अभी थोड़ा थोड़ा बारिश शुरू हो गया है। ये पूरी आप जहाँ तक देख रहे हैं ना, वहाँ पर पूरा ये चाय की खेती है। इधर केरला में भी होती है और तमिलनाडु बॉर्डर पे भी बहुत सारी होती है इधर। देखने में अति सुंदर है, फोटो खींचने के लिए नंबर 1 है, और चाय पीने के लिए तो नंबर 1 ही है, आपको मालूम है। वो है क्या है, कांतारा वाटरफॉल्स। करना पड़ेगा क्या? अरे how much? ₹80. गाड़ी से भी क्या? वेट भाई, प्लीज वेट। ये रस्सी से पकड़े किधर निकले? डायरेक्ट जा, डायरेक्ट। कहाँ से हो? नेपाल से।